हेलो दोस्तों, आज मैं लेकर आया हूँ अजमेर कंस्ट्रक्शन कंपनी में, जो कि आप देख पा रहे हैं। ये एक कंचन नगर अजमेर राजस्थान में है, जो कि कंप्लीट हाउस हो चुका है। आप देख पा रहे हैं ये गार्डन की जगह छोड़ी हुई है, और आपको लेके चलते हैं अंदर। देखिए, ये ड्राइंग रूम है, कबर्ड अटैच है वॉलपेपर के साथ। विंडो है, ये वॉलपेपर है, ये गर्दान है, फिटिंग पूरी डिजाइन है, लाइट ऊपर है, अंदर का है। बहुत ही सुंदर मकान है, जो कि आप, ये हॉल है, ये किचन है, ओपन किचन हॉल के अंदर अटैच। ये सिंक है बर्तन धोने के लिए। ऐसा मकान जो आपको मजबूती प्रोवाइड करवाता है अजमेर कंस्ट्रक्शन के थ्रू। मजबूती का विश्वास। ये वॉश बेसिन है, ये गर्दाने फिटिंग डिज़ाइन छत में। ये हॉल में अटैच लेट एंड बाथ है, सॉरी बाथ है, बाथरूम बनाया गया है। ये एक नंबर रूम, बेडरूम, जिसमें कबर्ड स्टोर अटैच है, जो कि आप देख पा रहे हैं। ये वॉलपेपर लगाया गया है वन साइड दीवार पे। ये गेट की डिजाइन है इसकी। अब लेके चलते हैं आपको दूसरे वाले रूम के अंदर। उसमें भी ऐसे ही सेम डिजाइन है, इसमें स्टोर की जगह लेट एंड बाथ। ये वॉलपेपर इसके लिए दीवार पे लगाया गया है, और ये एक बात है, चलते बाहर ये ओपनिंग दे रखी हुई है, ओपन स्पेस धूप के लिए। ये सीढ़ियाँ बाहर, पार्किंग सीढ़ी हम बाहर देते हैं इस कारण, क्योंकि ऊपर बिल्डिंग बनाते हैं, उसके लिए जाने आने के लिए सुविधा अच्छी है, अंदर वाले डिस्टर्ब ना हो। ये बाहर एक लेट बात दिया है, कॉमन बाहर यूज़ कर सकते हैं कोई भी। और ये बाहर का व्यू है, इस प्रकार है। अंदर चलते हैं वापस हॉल की तरफ। ये दमदमे की विंडो है, ये स्टेयर्स हैं, रेलिंग्स। ये दमदमे का गेट है। अब चलते हैं अपन ऊपर, दमदमे को बाहर से देखते हैं कैसा दिखता है। आइए देखिए। दमदमे का डिजाइन। ऐसा मकान जो आपको मजबूती दे। अजमेर में अजमेर कंस्ट्रक्शन वर्क, वो आपको संपूर्ण है 35 साल का एक्सपीरियंस से निर्माण दिन करवाया जाता है। आप सिविल आर्किटेक्चर इंजीनियर के थ्रू नक्शा बना के काम किया जाता है। 33 साल से एक्सपीरियंस है, 33 साल का वास्तु से पूर्व मकान वास्तु
और सब्सक्राइब करना ना भूलें। और हमारा डिस्क्रिप्शन में नंबर दिया है, आप जाके हमारे से कांटेक्ट कर सकते हैं।